आज की युवा पीढ़ी को मैं बोलना चाहता हूँ, रेगुलर डेली एक्सरसाइजेस करो, फिजिकली फिट रहोगे तभी मेंटली स्ट्रांग हो पाओगे। शाबाश। घर में अगर आपने डॉग्स या पेट्स रखे हैं तो उनको भी टाइम देना, उनके साथ भी खेलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जितना इंसानों के साथ। ऐसे खेलने दो इसको, खेलने दो, हो गया, हो गया, हो गया। ओ